हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अवर यूट्यूब चैनल। आज हम हमारे पल्सर 180 UG3 में ये वाला सिक्योरिटी अलार्म इंस्टॉल करेंगे सबसे आसान तरीके से, जिससे बैटरी भी कम यूज़ हो और ये भी अच्छा चले और बाइक को भी कोई दिक्कत ना हो। और इसका अनबॉक्सिंग वीडियो अगर आपको देखना है तो ऊपर आई बटन में मिल जाएगा, वहाँ जाके आप देख सकते हैं इसका अनबॉक्सिंग वीडियो। सबसे पहले इसके लिए हमें साइड पैनल ओपन करनी होगी और सीट ओपन करनी होगी। लेट्स डू इट। यह है इसका कंट्रोलर यूनिट, ये है सायरन, और इसमें बहुत सारे वायर्स होते हैं जो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लगते हैं लोगों को। ये नेगेटिव है, ये पॉजिटिव है। ये दोनों डायरेक्ट बैटरी पे लगेंगे या फिर ये नेगेटिव आप किसी भी बोल्ट पे फिक्स कर सकते हो अर्थिंग में। ये इग्निशन ऑन करने के लिए जाएगा वायर। ये वाला वायर स्टार्टर रिले में जाएगा और ये इसका एंटेना है वायरलेस ऑपरेशन के लिए, और ये कनेक्टर है सायरन के लिए। लेकिन ये प्रोडक्ट ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं है, पिछले 5-6 सालों से ये मिल रहा है और इसमें शॉर्ट सर्किट की दिक्कत भी आती है और इसके कारण कभी कभी CDI यूनिट भी शॉर्ट हो जाता है और बहुत दिक्कत होती है। ये इतना भरोसेमंद नहीं है जितनी भरोसेमंद मेरी पल्सर है, तो इसके सभी फंक्शन में यूज़ नहीं करूँगा। ये है चाबी, ये 4 बटन है स्टार्टर के लिए, अलार्म के लिए, लॉक अनलॉक। लेकिन इसका मेन फीचर ये है कि अगर आपकी बाइक को कोई भी छेड़े या कुछ भी वाइब्रेशन हो तो उस टाइम पे सायरन बजता है। हम सिर्फ यही फंक्शन का यूज़ करेंगे, ये स्टार्टर वाला नहीं लगाएंगे। अगर ये सिस्टम लगाई तो इन फ्यूचर CDI यूनिट ख़राब होने की संभावना है। ये चीज़ ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं है, घटिया क्वालिटी की चीज़ है। तो हम इसका बहुत ही आसान वायरिंग करेंगे, शायद यूट्यूब पे अभी तक किसी ने नहीं बनाया होगा। हम सिर्फ 2 वायर का ही इंस्टॉलेशन करेंगे। रिमोट से स्टार्ट करने वाली चीज़ में कोई लॉजिक नहीं है, वो सिर्फ शो ऑफ करने के लिए ही है। और मेरी बाइक का कोई भी मॉडिफिकेशन बिना लॉजिक वाला नहीं है, जितना भी मॉडिफिकेशन है सब कुछ लॉजिक वाला है। हम सबसे आसान तरीके से करेंगे इंस्टॉल, और इसमें सिर्फ 2 वायर लगेंगे। कोई भी घर पे कर सकता है, सिर्फ 5 मिनट का काम है और इससे बैटरी ज़्यादा ड्रेन नहीं होगी और आपकी गाड़ी में सिक्योरिटी भी मिलेगी। ये 2 येलो वायर्स इंडिकेटर्स में जाएंगे, लेकिन हम वो भी इंस्टॉल नहीं करेंगे क्योंकि एक इंडिकेटर का बल्ब 10 वाट का आता है और अगर एक साथ 4 इंडिकेटर शुरू हो जाए तो 40 वाट का लोड पड़ेगा। 40 वाट मतलब हेडलाइट से भी ज़्यादा। हेडलाइट का बल्ब सिर्फ 35 वाट का आता है। तो हम सिर्फ 2 वायर ही इंस्टॉल करेंगे। ये पॉजिटिव वाला बैटरी में जाएगा और नेगेटिव वाला भी बैटरी में जाएगा। इसका वायरिंग मैंने कर दिया है, बहुत ही सिंपल है। पॉजिटिव वाला बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल में, नेगेटिव वाला बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल में, और कुछ भी नहीं। क्योंकि आप जितना ज़्यादा डिटेल में वायरिंग करोगे उतनी ज़्यादा दिक्कत होगी, बैटरी को बहुत जल्दी ड्रेन करेगा। और फिलहाल मेरी बैटरी भी थोड़ी बहुत ड्रेन है, स्टार्टर नहीं चलता, सिर्फ हॉर्न चलते हैं, तो मैं ज़्यादा रिस्क नहीं लूँगा।
और इस सिस्टम का मेन फीचर है सिर्फ सिक्योरिटी और कुछ नहीं। तो फिर ये स्टार्टर वाला फंक्शन वो सब एक्स्ट्रा फीचर्स में नहीं इंस्टॉल करूँगा, क्योंकि उससे CDI भी ख़राब हो सकती है। बहुत लोगों की ख़राब हुई है और बैटरी जल्दी ड्रेन होगी। ये है अपना सायरन, और यहाँ पे है अपना कंट्रोल यूनिट। ये है कंट्रोल यूनिट, ये सायरन है, और ये वाला वायर है एंटेना के लिए, वायरलेस फंक्शन के लिए। बस इतना ही है और कुछ नहीं, क्योंकि हमारे YouTube चैनल पे सबसे आसान और सबसे ज़्यादा प्रैक्टिकल वीडियोस ही हम दिखाते हैं, ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं दिखाते। और ये वाला मॉडिफिकेशन कोई भी कर सकता है, मैकेनिक की भी ज़रूरत नहीं, कुछ भी नहीं, सिर्फ 5 मिनट। आज छुट्टी नहीं है मेरी, आज भी मुझे ऑफिस जाना है। ऑफिस जाने से पहले मैं बिना नहाए ही ये कर सकता हूँ। सिर्फ 5 मिनट का काम है और कुछ नहीं। ये हो गया है इंस्टॉल, और अब हम देखते हैं। ये लॉक और ये है अनलॉक। बहुत ही लाउड है सायरन।